सिर्फ जमीन के ऊपर नहीं, समुद्र के नीचे भी वाटरफॉल होती है। तो देखो, दुनिया का सबसे बड़ी अंडरग्राउंड वाटरफॉल है इंडियन ओशियन में, जिसका नाम है डेनमार्क स्ट्रेट कैटरैक्ट। ये ग्रीनलैंड और आइसलैंड के बीच पाई जाती है। इस वाटरफॉल का हाइट है माउंट एवरेस्ट से भी ज्यादा। यहाँ गर्म पानी और ठंडा पानी आपस में टकराती है। जहाँ ठंडा पानी डूब जाती है, वहीं पर गर्म पानी ऊपर उड़ जाती है और इसी प्रोसेस में बनती है इनविजिबल अंडरग्राउंड इल्यूशन वाटरफॉल। ये वाटरफॉल इतना बड़ा है कि अमेज़न रिवर के फ्लो से भी 50 गुना ज्यादा पानी गिरता है यहाँ से। नेक्स्ट वीडियो अगर मिस ना हो तो क्या करना होगा आपको मालूम है।